ला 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 ला। अरे अरे, ये हलक यहाँ पर उदास कैसे बैठा है? क्या हो गया हलक? तुम्हारा टायर और ये ट्रैक्टर का टायर किसने तोड़ दिया? आखिर क्या हो गया तुम्हारे साथ और ये किसने किया? देखो बच्चों, ये टायर किसने तोड़ दिया? चलो हम अभी पता लगाते हैं। बताओ बताओ जल्दी से, क्या इस हलक ने तुम्हारा टायर तोड़ दिया? अरे अरे, दो दो हलक, ये क्या हो गया? वाओ, देखो कितना अच्छा लग रहा है, दो दो हलक एक साथ। कभी देखा है आपने? ये देखो। अरे तुम सो गए? कितने बुरे हलक हो तुम, और हमारे हलक के टायर को क्यों तोड़ा तुमने? इस ट्रैक्टर और ट्रॉली के नीचे क्या है? चलो हम इसे देखते हैं। अरे ये तो थोनस है। ओह, ये तो हल्का का दुश्मन है थोनस, और इसने हमारे ट्रॉली का टायर तोड़ा है। देखो, हमारे ट्रैक्टर का टायर इसने तोड़ दिया। बच्चों, हम इस थोनस को उठाते हैं और इस ट्रॉली पर बिठाएंगे, फिर हमारे हलक इसको डिशुम डिशुम करके इसकी पिटाई करेगा। चलो हलक, इसकी पिटाई कर दो, ये फिर तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करेगा। देखो बच्चों, अभी हमारा हलक इसकी पिटाई करेगा। चलो चलो हलक, उसकी पिटाई करो, जल्दी चलो जल्दी चलो, और उसकी कुटाई कुटुई करके उसको यहाँ से भगा दो, फिर ये तुम्हारा टायर नहीं तोड़ेगा। चलो यहाँ से भाग जाओ। ये देखो, इसकी अभी हमारा हलक कुटाई करेगा और ये यहाँ से भाग जाएगा। डिशुम डिशुम करके इसकी पिटाई करो। ये देखो, वो यहाँ से गायब हो चुका है। अब हमारा हलक सेफ है और तुम दोनों भाई यहाँ पर आराम से बैठ जाओ, और हम आगे चलते हैं और देखते हैं हमें आगे क्या क्या मिलता है। चलो बच्चों, आगे देखते हैं आगे क्या है। अरे अरे, यहाँ पर तो एक डंपर गाड़ी पलटी हुई है, लेकिन इस डंपर गाड़ी के नीचे ये बड़ा सारा क्या है बच्चों? क्या है ये? देखो, अरे इसके नीचे तो मोटू है। अरे मोटू, तुम यहाँ पर हो तो तुम्हारा भाई पतलू कहाँ पर गया? उसको कौन ले गया? पता नहीं, मेरा भाई पतलू कहाँ चला गया। मैं उसे कब से ढूंढ रहा हूँ, वो मुझे मिला ही नहीं। चलो चलो बच्चों, हम मोटू को साथ लेकर चलते हैं और इसके भाई को ढूंढते हैं। पतलू आखिर कहाँ गया? तुम हमारे साथ चलो। अरे अरे, ये देखो, यहाँ पर तो दो दो कैप्टन अमेरिका है बच्चों। ये आपने कभी पहले देखा है इनको साथ में? देखो देखो, कैसे दोनों कैप्टन यहाँ पर बैठे हैं आराम से एवेंजर्स पे। और यहाँ पर तो एक डायनासोर ने दो जेसीबी, एक जेसीबी और दो गाड़ी को पलटा रखा है। ये देखो डायनासोर क्या कर रहा है बच्चों। चलो चलो कैप्टन अमेरिका, तुम यहाँ से उठो और इस डायनासोर को डिशुम डिशुम करके यहाँ से भगा दो और इन गाड़ियों को सीधा कर दो। जल्दी चलो और इससे अपने हथियार को साथ में लेकर चलो। देखो बच्चों, हमारा अभी कैप्टन अमेरिका इसको डिशुम डिशुम करके भगा देगा, और इसको यहाँ से देखो, हमारा कैप्टन अमेरिका कितना पावरफुल है, और इन गाड़ियों को भी सीधा कर देगा। जल्दी से सीधी कर दो इन गाड़ियों को, और फिर यहाँ से इनको यहाँ से सेफ जगह पर छोड़ दो। देखो देखो बच्चों, हमारे इस भाई ने तो हाथ से उठाकर इस गाड़ी को नीचे रख दिया। चलो जैसे भी, अब तुम यहाँ से जा सकते हो। चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं और इनको दोनों को यहाँ पर वापस बैठा देते हैं। तुम दोनों वापस यहाँ पे बैठ जाओ, तुम दोनों तो बहुत अच्छे लग रहे हो। ये देखो, चलो चलो बच्चों, हम आगे चलते हैं और देखते हैं आगे हमें क्या क्या मिलता है। वाह, ओहो, आगे तो एक और डायनासोर है बच्चों। एक नहीं, दो दो डायनासोर इन्होंने हमारे ट्रैक्टर ट्रॉली पर कब्जा कर रखा है। देखो बच्चों, इनको हम अभी यहाँ से भगाएंगे, इनके लिए तो हमें अब इसको बुलाएंगे। चलो भाई, तुम यहाँ से चलो और इनको यहाँ से भगा दो। अपनी जादू की छड़ी इन पर मारो और ये दोनों डायनासोर यहाँ से गायब कर दो। ये देखो, हमारे इस भाई ने तो दोनों डायनासोर को कैसे डिशुम डिशुम करके इनकी पिटाई कर दी और इनको ट्रैक्टर से बाहर गिर दिया। ये देखो, ये लो, ये ले, इसको भी बाहर निकालो और इसको भी बाहर उतार दो। ये देखो, ये तो जाने का नाम ही नहीं ले रखा। इसको भी, इसको यहाँ से उतारा और इसकी डिशुम डिशुम पिटाई पिटाई करके इन दोनों को यहाँ से इस भाई ने तो बाहर फेंक दिया। चलो चलो, तुम यहाँ पर बैठ जाओ और इनको यहाँ से भगा दो। चलो चलो ड्राइवर, जल्दी चलो, हम आगे चलते हैं और आगे देखते हैं क्या मिलता है। ये देखो बच्चों, हम आगे जा रहे हैं और आगे देखेंगे हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। चलो, अरे अरे, आगे देखो बच्चों, आगे क्या है? अरे आगे तो एक और डायनासोर है। अरे नहीं, एक और नहीं, दो डायनासोर है बच्चों। इस रेसिंग कार के ऊपर ये दोनों डायनासोर क्या करने आए हैं? ये देखो, इनको भी हम भगाने के लिए स्पाइडरमैन को बुलाएंगे, क्योंकि स्पाइडरमैन ही इनको यहाँ से भगा सकते हैं। चलो स्पाइडरमैन, यहाँ से उठो और चलकर इन दोनों डायनासोर को यहाँ से भगा दो, क्योंकि ये दोनों डायनासोर इस गाड़ी को आगे नहीं जाने दे रहे। चलो चलो जल्दी भगा दो इसको यहाँ से। ये देखो, स्पाइडरमैन ने इस डायनासोर को डिशुम डिशुम करके पिटाई की और इसको यहाँ से भगा देगा। अभी देखो, ये हमारा भाई स्पाइडरमैन तो इसके ऊपर ही बैठ गया। अरे वाह, ये देखो कितना अमेजिंग है। चलो चलो साइड हो जाओ और इस गाड़ी को आगे जाने दो। चलो गाड़ी, तुम यहाँ से चले जाओ, जाओ, बाय बाय। ये देखो, और चलो ट्रैक्टर ट्रॉली, तुम भी यहाँ से भाग जाओ, बाय बाय। चलो बच्चों, इसको भी हम यहाँ से भगा देंगे और अब हम देखेंगे कि आगे हमें, ओहो, आगे तो एक और डायनासोर है इस थार गाड़ी के ऊपर, और इसके नीचे ये क्या है बच्चों? काला काला, ये देखो, ये ब्लैक कलर का क्या है इसके नीचे? ये देखो, हमारे स्पाइडरमैन को बुलाते हैं, वो इसको डायनासोर को भी यहाँ से भगा देंगे पिटाई करके। ये देखो, हमारे स्पाइडरमैन इसकी भी पिटाई कर दी, इसकी धुलाई करके इसको यहाँ से भगा देगा। ये देखो, इसको यहाँ से भगा दिया और अब हम आगे चलेंगे, इसको यहाँ से उधर फेंक देंगे। चलो भाई, इसको यहाँ से उठा के बाहर फेंक दो, साइड में जंगल में छोड़ के आएंगे इसको हम बाद में। उसको देखते हैं इसके नीचे क्या है। चलो स्पाइडरमैन, इस गाड़ी को यहाँ से हटाओ।
ये देखो हमारे स्पाइडर मैन इस तार गाड़ी को उधर कर दिया। अरे इसके नीचे तो दो दो ब्लैक कलर के सांप हैं जो इस डायनासोर के डर की वजह से इस गाड़ी के नीचे आके लुक गए। ये तो छिपे हुए थे, हमने इसको बाहर निकाला। चलो हम इन दोनों सांप को जंगल में छोड़ कर आते हैं बच्चों, और फिर हम चलकर अपने पतलू को ढूंढेंगे, क्योंकि हमारा मोटू कब से अपने भाई पतलू को ढूंढ रहा है। चलो मोटू आप हमारे साथ चलो और हम आपके साथ चलकर आपके भाई पतलू को ढूंढ के लेकर आएंगे। उसको कौन ले गया होगा। चलो पतलू हमारे साथ चलो, हम आगे चलते हैं और देखते हैं कहाँ पर है पतलू। देखो और बच्चों ये देखो पतलू को तो किसी ने रस्सी से बांध कर लटका रखा है। अरे अरे पतलू तुम्हें किसने लटका दिया। पता नहीं मुझे किसने लटका दिया, मुझे बचाओ, मुझे बहुत तकलीफ हो रही है। अरे बच्चों ये देखो पतलू को तो बहुत तकलीफ हो रही है। हम अभी पतलू को यहाँ से उतार कर नीचे रखते हैं। चलो चलो दोनों भाई, ये देखो दोनों भाई कितने अच्छे लग रहे हो, है ना। चलो अब तुम दोनों वापस घर पर जाओ और यहाँ पर वापस मत आना, क्योंकि तुम्हें कोई फिर से उठा लेगा। ठीक है, बाय बाय। और हम इन डायनासोर को जंगल में छोड़ कर आते हैं। चलो चलो बच्चों जल्दी से, अगर आपको मोटू पतलू पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो, और दो हलक पसंद है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आगे भी आपको ऐसे ही फन देखने को मिलेगा।